सो हे गाइस बैक अगेन माय न्यू वीडियो। सो गाइस आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आप भी यूज़ करते हैं Realme का 15 5G डिवाइस को और इस डिवाइस के अंदर अगर आपको भी कॉल से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, कॉल साउंड आ रही है या फिर कॉल नहीं जा रहा है, मैं आप लोगों को अगर किसी के पास आप कॉल वगैरह कर रहे हैं तो कॉल जा नहीं रहा है, अगर आप भी इस प्रॉब्लम से तंग आ चुके हैं, प्रॉब्लम से छुटकारा पाना चाहते हैं तो कैसे करना है पहले बात कर लेते हैं। कॉल साउंड से रिलेटेड यानी किसी से आप बात करते रहें तो आप जो है बात करते हैं तो लेकिन आपकी आवाज़ उसके पास अच्छे से नहीं जाती है, फ़ोन को कट आउट करते हैं, फिर से कॉल लगाते हैं फिर भी नहीं जाती। तो आप इस फ़ोन के अंदर कॉल साउंड प्रॉब्लम से छुटकारा इसलिए पा सकते हैं। कैसे करना है, सेटिंग्स को ओपन करना है आपको। सेटिंग्स ओपन हो जाने के बाद यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे आना है तो एक ऑप्शन मिल जाता है आपको साउंड एंड वाइब्रेशन। साउंड एंड वाइब्रेशन आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस वाले ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो कुछ तरह से स्क्रॉल करके नीचे आना होगा। एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा क्लियर वॉइस, देख सकते हैं यहाँ पर मोर साउंड के जस्ट नीचे यहाँ पर क्लियर वॉइस का ऑप्शन मिल रहा होगा, आपको इसको क्लिक करना है। एंड यहाँ पर अगर आप मैंने तो ऑलरेडी सारी सेटिंग को ऑन करके रखा भी था, अगर आपने ऑन नहीं किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका यहाँ पर ऐड वगैरह है। अगर आप इसको ऑफ किए रहेंगे तो आपकी आवाज़ जो जिससे बात कर रहे हैं उसके पास कुछ इस तरीके से जाएगी। और अगर आप इस वाले सेटिंग्स को ऑन कर लेते हैं तो आपकी आवाज़ उसके पास कुछ इस तरह से जाने वाली है। आप यहाँ से आप समझ सकते हैं कि यह सेटिंग बहुत ही महत्वपूर्ण यानी बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग है। अगर आप इसको यूज़ करना चाहें तो इसको क्लिक करके इसको ऑन कर लीजिएगा और आपको जो अपने Realme के 15 5G में कोई भी कॉल साउंड से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है।